ये देखिए भाई, ये जो सुअर के बच्चे आप देख रहे हैं, इनको हमारे अंकल जी अमीर ठेकेदार जी गांव गोयला जिला मुजफ्फरनगर में घर पर पाल रहे हैं। और ये बच्चे ये लेके आए थे, ये एक हफ्ता पहले फार्म से लेके आए थे। और दो तीन फीमेल के बच्चे हैं, इसलिए बड़े छोटे दिख रहे हैं। और इनको ड्राई फीड ही खिला रहे हैं, जैसे मैंने आपको दिखाया भी है इस वीडियो में। ड्राई फीड डाल दो, वो भी डाल दो भाई, ड्राई फीड। ये देखिए, उसमें ड्राई फीड रखा है।